एक ये है, यहाँ पर आप जो बटन प्रेस करेंगे वहाँ से हर साइड लाइट्स आती हैं। हेलो फ्रेंड्स, टेक बिंदास चैनल में आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ पोर्ट्रॉनिक्स का मैकेनिकल कीबोर्ड। हाँ, और ये ब्लूटूथ मैकेनिकल कीबोर्ड है। हाइड्रा 10 इसका जो मॉडल नंबर है, और इसका बहुत ज़्यादा हमने रिव्यू और बहुत ज़्यादा इसका हमने जो वीडियोस देखे हुए हैं, और इवन इसका हमने जब देखा तो क्रेज काफ़ी ज़्यादा था, इसीलिए इसे हमने परचेस किया आप लोगों के लिए, आप लोगों को इसका डिटेल रिव्यू दे सके। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बॉक्स ओपन करके देखते हैं ये प्रोडक्ट कैसा है। सो फ्रेंड्स, ये रहा पोर्ट्रॉनिक्स का हाइड्रा 10 वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड विथ RGB लाइटिंग। ओवरऑल जो बॉक्स देखा जाए वो काफ़ी सिंपल और मिनिमलिस्टिक है। सो इसे हम ओपन करते हैं। ओवरऑल इसका जो प्राइस है आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर जो इसका प्राइस है वो 10,000 रुपीज़ MRP दिखा रहा है, लेकिन ये 1500 to 2000 रुपीज़ में ये ऑफर्स के टाइम मिल जाता है, और इवन कभी उससे भी कम मिल जाता है। तो इन बॉक्स आप लोग देख सकते हैं, ये कीबोर्ड है और हमें एक टाइप सी का केबल मिलता है, और ये कीबोर्ड है और कुछ पेपर्स हैं। तो ये सारी चीज़ें हम साइड में रखते हैं और कीबोर्ड की तरफ देखते हैं। तो कीबोर्ड में आप लोग देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया बिल्ड क्वालिटी है। इसका जो बॉडी है काफ़ी बढ़िया है, और ये थोड़ा सा हैवी भी है। इसका वेट भी आप लोग फील कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको मिलती है ब्लू कलर की स्विचेस। जो इसके अंदर यूज़ की गई हैं वो ब्लू कलर की स्विचेस हैं, मैकेनिकल स्विचेस। यहाँ पर पोर्ट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग है, और ओवरऑल बटन का जो स्पेस है काफ़ी बढ़िया है। जो डिस्टेंस है एक बटन से दूसरे बटन के बीच में वो भी काफ़ी बढ़िया से मेंटेन किया हुआ है। और जो कीबोर्ड का टेक्टाइल फील है काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी सेटिस्फाइंग है। और आवाज़ और ये जो ओवरऑल कीबोर्ड का एक्सपीरियंस है काफ़ी बढ़िया है। पीछे की तरफ आप देख सकते हैं, यहाँ पर पोर्ट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग के साथ उनका लोगो है, और यहाँ पर बताया गया है कि इसके अंदर है 2500 mAh की बैटरी, और ये विथ वायर एज वेल एज वायरलेस दोनों में काम करता है। आपको इसे चार्ज करना है टाइप सी से, और एक बार आपने चार्ज किया तो ये अप्रॉक्स 10 डेज टू 15 डेज तक का आपको बैटरी बैकअप देता है। और इसके अंदर डिफरेंट लाइट्स के पैटर्न्स आप सेट कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दिखाता हूँ लाइट बंद कर कर, ताकि आपको ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस मिले। तो आप लोग देख सकते हैं, उसे चेंज करने के लिए आपको सिंपली फंक्शन बटन और ये लाइट बटन प्रेस करना है। ये देखिए, एक ये पैटर्न है, दूसरा ये पैटर्न है, तीसरा ये पैटर्न है, चौथा ये, पांचवा, छठा। ऐसे बहुत सारे पैटर्न्स हैं। तो अभी मैं आपको अपना फेवरेट बताता हूँ। ये देखिए, ये वन ऑफ माय फेवरेट है, कि जो बटन आप प्रेस करेंगे उसके राइट लेफ्ट दोनों साइड ये लाइट्स ग्लो करती हैं। ऐसे बहुत सारे अलग अलग पैटर्न्स हैं। एक ये है, यहाँ पर आप जो बटन प्रेस करेंगे वहाँ से हर साइड लाइट्स आती हैं। तो ओवरऑल जो RGB कॉम्बिनेशन है इसके अंदर काफ़ी बढ़िया है, और ये दिखने में भी काफ़ी प्रीमियम लगता है, और आपके डेस्क के लिए काफ़ी बढ़िया है। और इसका जो रिस्पॉन्स है वो भी काफ़ी बढ़िया है। आप इससे गेमिंग भी कर सकते हैं, और डे टू डे यूसेज में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ओवरऑल आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी ड्यूरेबल है, और नीचे की तरफ अच्छा ग्रिप भी है, ताकि ये स्लिप भी नहीं होगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये 1500 रुपीज़ में वन ऑफ द बेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड है। बिकॉज इतने प्राइस में यूजुअली मैकेनिकल कीबोर्ड मिलते नहीं हैं,
बट 1500 टू 2000 रुपीज़ में पोर्ट्रोनिक्स का ये सबसे बेस्ट कीबोर्ड आप लोग बोल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम और भी टेक्निकल अनबॉक्सिंग लेकर आएंगे, और इस प्रोडक्ट को आपको परचेस करना है तो इसका बाइंग लिंक में डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। थैंक यू।